किसी भी बीमारी की आयुर्वेदिक चिकित्सा या हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल आयुर्वेदिक समाधान को सब्सक्राइब जरूर करें। आज हम बात करेंगे कफ दूर करने के लिए घरेलू चिकित्सा के बारे में। बादाम गिरी 100 ग्राम, चीनी 50 ग्राम, काली मिर्च 20 ग्राम, इन तीनों चीज़ों की चूरन बना लें। रात को खाने के बाद 1 चम्मच चूरन गर्म दूध के साथ सेवन करने से कफ रोग, श्लेष्मा, साइनस आदि से मुक्ति पाएंगे। इससे कॉन्स्टिपेशन में भी राहत मिलेगी। अगर आपके जहन में कोई सवाल या परामर्श हो तो कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।